बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। व्यूअर्स क्या हाल तबीयत से ठीक है। मैं मोहम्मद रिजवान ते तुम समझते मेरे यूट्यूब चैनल रिजवान थी। व्यूअर्स आज दी वीडियो कोई व्लॉग क्या नहीं, कोई इंटरटेनमेंट क्या नहीं। आज दी वीडियो दुख हैं, परेशानियां, तकलीफ हैं कि तुहाडे नाल शेयर ऐसे करने वाले हैं। इस टाइम तो साढ़े सड़े की वसेब की जान है पे डेरा गाजी खान dgkhan तौसा शरीफ पुल कंबर उन्हें इस्लाम जदगान वास्ते असा आवाज़ बननी, आवाज़ उठाओ यार कि उन्होंने जितनी माली इमदाद कर सकते हैं माली इमदाद करो ना। तो तुसा अगर माली इमदाद नहीं कर सकते उन्होंने वास्ते आवाज़ उठाओ। तुसा आपदे यूट्यूबर ही नहीं तो आप यूट्यूब ते लाओ, फेसबुक ते स्टेटस लाओ, व्हाट्सएप ते लाओ। उन्होंने इमदाद वास्ते हेल्प वास्ते हेल्प वास्ते आवाज़ उठाओ ताकि जो बड़े लोग सियासी लोगों तक उन्होंने तक अपनी वीडियो पहुँचे तो उन्होंने कोई शऊर आवे। अपने पाकिस्तानी जेड़े सिलाब जदगान मुतासरीन उन्होंने वास्ते इमदाद पहुँचे, उन्होंने वास्ते माली इमदाद पहुँचे तो उन्होंने कोई इस टाइम कोई खाने का समान कोई नहीं, कोई राशन पानी कोई नहीं। तो निक्के निक्के बाल लुटते पैन, मामा भैन लुटते पैन लोगों दियाँ। वो लोगों की मामा भैन नहीं, वो साड़ी भैन मामा भैन, क्योंकि साढ़े एक सराय की वसेब है, साढ़े कल्चर है, एक दायरा है, अस उन्होंने नाल जुड़े हुए हैं। तो दोस्तों आज ये एक दरखास्त है भाई, हेल्प है भाई कि उन्होंने आवाज़ बनो। अगर उन्होंने तुम माली इमदाद कर सकते तो माली इमदाद करो। अगर माली इमदाद नहीं कर सकते तो आप यूट्यूबर पहले तो आख्या आप उन्होंने आवाज़ उठाओ ताकि बड़े लोग जो सियासी लोगों तक पहुँच उन्होंने शौर आसी तो अपने लोगों वास्ते आवाज़ उठाए सन, उन्होंने वास्ते इमदाद कर सन, उन्होंने राशन पानी पहुँचाए सन। लोग अक्सर जानते हैं उन्होंने कोई कोई के उन्होंने पैसे लेंगे, वो आदमी सान पैसे की जरूरत क्या नहीं। तो साढ़े इस टाइम निके निके बच्चे वो मरदे पैन दुध की वजह तो उन्होंने दुध की जरूरत है। इस टाइम जो सैलाब आया लोगों के जानवर लौट गए, लोगों के मामा बहना लौट गए, लोगों के निके निके बाल लौट गए, लोगों के उत्ते बहुत ज़्यादा आफत आनी पई है। तो उन्होंने वास्ते आवाज़ उठाओ ताकि लोग उन्होंने वास्ते हेल्प करें, क्योंकि अपनी ज़िंदगी आज ज़िंदगी है। आप मर जावना है, अपना कोई ना नहीं रवना। अपने वडेरे मर गए, अपने कितने अपन आपदे प्यो डाडे का ना नहीं याद आता इस टाइम। तो अपन जो ओलिया है अल्लाह है इन पे उन्होंने ना क्यों इस टाइम तक याद रखते हैं, क्योंकि उन्होंने अल्लाह ताला की रात में बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ अदा की दी, उन्होंने इंसानियत की खातिर जज्बा रखा है। अगर आप भी इंसानियत की खातिर जज्बे रखसूँ तो उन्होंने इमदाद करसूँ तो अपना नाम भी ताकि क़यामत तक रासी। तो आज मेरी वीडियो इतनी छोटी का ही कोई वड्डी कहने थोड़ा सर इमदाद आई कि हेल्प करो ना वास्ते यार सैलाब जदगान वास्ते उन्होंने वास्ते राशन पानी पहुँचाओ, उन्होंने इमदाद करो, उन्होंने आवाज़ उठाओ। तो दोस्तों आज वीडियो साई करें एंड अगर अच्छी लगी सर चैनल सब्सक्राइब कर, वीडियो लाइक और शेयर कर दो। तो कल दोबारा नई वीडियो से हाजिर हूँ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।